Assalamu alaikum guys, welcome to my YT channel Literature with Emma. Hope you all will be doing well. So today the topic under my concern is a poem Ode to the Nightingale, which is written by John Keats. This poem is written in 1819 and was one of the most famous poem of John Keats. ओड ऐसी पोएम को कहते हैं जिसमें किसी पार्टिकुलर चीज़ को डिस्क्राइब किया गया हो या फिर इससे बात की गई हो। ये 80 लाइंस का पोएम है और हर एक स्टेंजा का राइम स्कीम ए बी सी डी ई है। यहाँ स्पीकर नाइटिंगेल के गाने को सुनते हैं और उनसे बातें करते हैं। इसकी थीम है डेथ एंड इमोर्टलिटी, कॉन्शियसनेस एंड आइसोलेशन। पोइट यहाँ ह्यूमन लाइफ को नाइटिंगेल की लाइफ से कंपेयर करते हैं कि ह्यूमन लाइफ मॉर्टल है और मर जाने के बाद इनको कोई याद नहीं करता, लेकिन नाइटिंगेल इमॉर्टल है, अपने गाने की वजह से ये याद किया जाता है। यहाँ हम थोड़ा बहुत जॉन कीट्स के बारे में, जो ये पोइट है, इसके बारे में थोड़ा बहुत बात करेंगे। He was born on 31st October 1795 and was died on 23rd February 1821. John Keats was an English romantic poet. John Keats died at a very young age due to tuberculosis. अब हम आते हैं लाइंस की तरफ। My heart aches and a drowsy numbness pains my sense. मेरा दिल दुख रहा है और मुझे दर्द हो रहा है और मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं नशे में हूँ। As though of hemlock I had drunk. और मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैंने हेमलॉक को पी लिया हो। हेमलॉक एक प्लांट का नाम है जिसमें नशा होता है। और emptied some dull opiate to the drains, 1 minute passed and late words had sunk. और साथ ही मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने कुछ नशीला खाया हुआ है और फिर मैं उस लीत में गिर गया हूँ, इसलिए मैं सब कुछ भूलता जा रहा हूँ। लीत कहते हैं ग्रीक में ज़मीन के नीचे जो रिवर है, यानी ये माना जाता है कि ग्रीक में ज़मीन के नीचे रिवर है, तो उसको लीत कहा जाता है। टिस नॉट थ्रू envy of thy happy lot, but being too happy in thine happiness. ये सब इसलिए नहीं हो रहा कि मैं तुम्हारी खुशहाली से जेलस हो रहा हूँ, बल्कि इसलिए हो रहा है कि मैं तुम्हारी खुशी में बहुत खुश हूँ। ये एक पोइट नाइटिंगेल से मुखातिब है। That thou light wing dried of the trees. पोइट कहता है कि तुम एक फेरी की तरह हो जो पेड़ों में रहती है। In some melodious plot, तुम एक बाग में बैठी हो जो तुम्हारी आवाज़ से खूबसूरत हो चुका है। Of beechen green and shadows numberless. वहाँ पर हरियाली छाई हुई है और बहुत ज़्यादा परछाइयाँ हैं। Singest of summer in full throated ease. ऐसी जगह बैठकर तुम गर्मी के बारे में गा रहे हो पूरी आराम के साथ। Oh, for a draught of vintage that hath been cooled a long age in the deep delved earth. पोइट कहता है कि मुझे शराब मिलती और ऐसी मिलती कि जिसको सदियों से ज़मीन के नीचे रखा गया हो, यानी शराब पुरानी अच्छी होती है। विंटेज का मतलब है यहाँ पर पुरानी शराब। टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा एंड द कंट्री ग्रीन, यानी उसमें टेस्ट आता हो फ्लोरा का, फ्लोरा मीन्स नबातियात का, और ज़मीन की हरियाली का। डांस एंड प्रोवेंसल सॉन्ग एंड सनबर्ट मिथ। पोइट कहता है कि मैं ऐसा शराब पीना चाहता हूँ जो मुझे डांस की और लोगों के गाने की और सूरज की रोशनी का टेस्ट दे। ओ फॉर अ बीकर फुल ऑफ वार्म साउथ। और मुझे भरा हुआ बीकर ऐसी शराब का मिलता कि मैं डायरेक्ट साउथ एरिया में चला जाता, क्योंकि वहाँ पर गर्मी होती है। फुल ऑफ द ट्रूथ द ब्लशफुल हिपोक्रीन। हिपोक्रीन के बारे में भी कहा जाता है कि ये भी एक प्लांट टाइप है जिसका पानी पीने से पोइटिक फीलिंग आती है। तो पोइट कहता है कि अगर मुझे एक जग हिपोक्रीन मिलता और मैं साउथ एरिया में चला जाता जहाँ गर्मी छाई हुई है। विद बीडेड बबल्स विंकिंग एट द ब्रिम। और साथ ही उस हिपोक्रीन के ऊपर छोटे छोटे बबल बन रहे होते। एंड पर्पल स्टेन्ड माउथ दैट आई माइट ड्रिंक। और मेरे मुंह के ऊपर पर्पल यानी जामनी रंग के निशान बन चुके होते क्योंकि मैंने वो शराब पी ली। एंड लीव द वर्ड अनसीन एंड विद दी फेड अवे इनटू द फॉरेस्ट डिम। और मैं इस तरह ड्रंक होने के बाद मैं दुनिया छोड़ देता और तुम्हारे साथ उस जंगल की धुंधली रोशनी में गायब हो जाता। इसके बाद की लाइंस हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। So thanks guys for watching my video. Subscribe my channel and press the bell icon for more amazing contents.